मेरा नाम सारांश है और मेरा भी पहला इवेंट है ये, तो ज़रा अभी मेरी ओपनिंग लाइन जो है मैंने अभी यहीं बैठ के लिखी है, तो ये मैं सबसे पहले बोलना चाहूँगा। हाँ नहीं, उन्होंने तो कहानी लिखी थी एक। खैर शुरू करूँगा। मुझको सुनना तो ज़रा इरशाद करना, वाह भी क्या पता बिछड़े हुए भी यार मैं कुछ मोड़ दूँ। तुम इजाज़त दो अगर तो मैं मरासिम जोड़ लूँ, हुक्म कर दो अगर अभी तो मैं महफिल भी छोड़ दूँ। एक सबसे पहले एक छोटी सी कविता सुनाऊँगा। मैं कौन हूँ एक राज है, मैं कौन हूँ एक राज है, वो कौन है एक शख्स है, वो शख्स जिसकी देन से मैं कौन हूँ एक राज है। वो शख्स जिससे इश्क था, वो शख्स जिससे इश्क है, उस शख्स ने मुझसे कहा तू कौन है एक राज है। मुझसे न था कुछ राबता, वो शख्स तब आबाद था, मुझसे मिला यारी हुई, वो तब तलक आबाद था। बिछड़ा भी वो मुझसे मगर वो अब तलक आबाद है। मेरा क्या हुआ इस दरमियाँ, ये अब तलक एक राज है। एक और आपको सुनाना चाहूँगा। मेरी कविता लिखी थी मैंने एक मेरे ख़यालों की एक दुनिया, ये शीर्षक है इसका। शुरू करूँगा। मेरे ख़यालों पे कुछ दिनों से जो दे मुसलसल रही हैं दस्तक, हंसी नज़ारों की एक दुनिया, ज़मीं पे तारों की एक दुनिया, जहाँ हकीकत में भी तबस्सुम, जहाँ तसव्वुर भी दिल नसी हैं, जहाँ अमीरों की खुशियाँ तो हैं मगर गरीबों के गम नहीं हैं, जहाँ इरादे हैं पत्थरों से, जहाँ न कोई भी बुज़दिली है, जहाँ अगर दिन में हो अंधेरा तो शब शब भर को खुद जली है, जहाँ न कोई भी बंदिशें हैं, जहाँ तिजारत का हक़ है सबको। तिजारत एज अ बिज़नेस को तिजारत कहा जाता है उर्दू में। जहाँ न कोई भी बंदिशें हैं, जहाँ तिजारत का हक़ है सबको, मगर कहीं कुछ गलत ना हो बस ये एक ही बस सबक है सबको। जहाँ सितारे ज़मीं पे आकर है जुगनुओं का भी काम करते, मगर वहाँ जुगनू भी है साहब जो शब में अंबर में है विचरते। जहाँ हया अब तलक है कायम, मगर हसीनों की बज़्म भी है, जहाँ हज़ारों नए हैं शायर मगर वो गालिब की नज़्म भी है, जहाँ खुमारी है सर पे सबके, जहाँ सभी को है होश अपना, जहाँ कोई भी नहीं है काजी सबको मालूम दोष अपना, जहाँ सभी के ही सीने में है दबी कहीं एक टीस कोई, मगर मुकद्दर के दर पे जाकर नहीं झुकाता है शीश कोई, जहाँ गले लग के दे बधाई शुभान अल्लाह दो भाई भाई, जहाँ सभी के ही गालों पर फिर रबीर सबने ही है लगाई, जहाँ मैं सबको ही चाहता हूँ, जहाँ मुझे सब ही चाहते हैं, जहाँ अगर कोई हो परेशान तो अगले ही पल में राहते हैं। मेरे ख़यालों पे कुछ दिनों से जो दे मुसलसल रही हैं दस्तक, जहाँ हूँ मैं और यार मेरे, वो मेरे यारों की एक दुनिया, हंसी नज़ारों की एक दुनिया, ज़मीं पे तारों की एक दुनिया। इससे पहले मैं एक और आपको अपनी गज़ल सुनाऊँ, मैं एक शेर सुनाना चाहूँगा छोटा सा। एक सेकंड। तेरे चेहरे पे जो रौनक सनम बला की है, तेरे चेहरे पे जो रौनक सनम बला की है, मेरे आँखों की रोशनी है या खुदा की है। और एक और शेर मैं आपको सुनाना चाहूँगा, इससे पहले मैं वो गज़ल सुनाऊँ। मैं कहता हूँ कि मुझको ज़िंदगी से कुछ नहीं शिकवा, तो मुझसे ज़िंदगी कहती है ऐसा नहीं कहते। एक लास्ट ईयर, मैं बिहार से हूँ वैसे तो हमारे यहाँ छठ पूजा होती है एंड मेरी मम्मा जो हैं माते करती हैं। उन्होंने बुलाया था, मैं यहाँ जॉब करता हूँ एंड उन्होंने कहा था कि आना इस बार। मैंने कहा भी था मैं ज़रूर आऊँगा दिवाली के बाद, पर जा नहीं पाया मैं उस बार। ये लिखा था मैंने उस वक्त, मैं वादा करके आ ना सका इस बार मगर मैं आऊँगा, मेरे बिन गुज़रा है तेरा ये त्यौहार मगर मैं आऊँगा। इस शहर में अब तो कुछ भी नहीं जिसे छोड़ मैं तुझ तक आ न सका, मेरा रास्ता देख रही थी तू, तेरी नज़रों को मैं हंसा न सका। कुछ गुज़रे दिनों में जाने क्यों मुझे याद किया हरदम, तुझे याद किया हरदम हर पल, मेरी रोने की भी ख्वाहिश थी पर तुझको गले लगा न सका।
इस शहर में मेरा कोई नहीं, किसी गैर के आगे रोता क्या। एक तेरे सिवा सब खो बैठा, अब इससे ज़्यादा खोता क्या। कल तेरी याद के घेरे में मैं जग भी न पाया, सोता क्या। ये सोच रहा था मैं शब भर, तू ना होती मैं होता क्या। कई बार सवाल उठे तुझ पर, हर बार तू डटकर खड़ी रही। तू आगे बढ़, तू आगे बढ़, बस मेरे पीछे पड़ी रही। अब इतना आगे आकर मैं तुझसे ही मिलने आ न सका। एक अरसा बीत गया तेरे कदमों में सर को झुका न सका। तू शायद मुझसे गुस्सा हो, मैं वादा करके आ न सका। पर फिक्र न कर, मैं आऊँगा, तेरा परचम मैं लहराऊँगा। जो सवाल उठाए गए हैं उन सब का मैं उत्तर लाऊँगा। मैं वादा करके आ न सका इस बार, मगर मैं आऊँगा। हैं ज़िंदगी में कुछ पाप किए मैंने भी, जो मुझे लगता है कि माफ़ी के काबिल नहीं है। हाँ, ये भी है। जब मैंने किए एंड मुझे लगा कि नहीं, इसके लिए माफ़ी तो नहीं मांगी जा सकती उनसे डायरेक्टली, जिनके सामने मैंने ये किया पाप, तो मैंने एक माफ़ीनामा लिखा। हालांकि कोशिश यही रही थी कि मैं उनसे बोल पाऊँ, फेस टू फेस, पर बोल नहीं पाया, तो ये मैंने लिखा। मेरे ही मुस्कुराने से, नज़र खुद से मिलाने से, सुरीला गुनगुनाने से, हवा के जद में आने से, खुले आकाश के नीचे हंसी रातें बिताने से, चरागों को जलाने से, परिंदों के चहाने से, अरे सारे ज़माने से मुझे तकलीफ़ होती है। मेरे ही मुस्कुराने से, नज़र खुद से मिलाने से, सुरीला गुनगुनाने से, हवा के जद में आने से, खुले आकाश के नीचे हंसी रातें बिताने से, चरागों को जलाने से, परिंदों के चहाने से, अरे सारे ज़माने से मुझे तकलीफ़ होती है, मुझे तकलीफ़ होती है। मुझे कोई हंसाए तो, कोई मुझको जचाहे तो, मेरी तकलीफ़ की खातिर कोई आंसू बहाए तो, तन्हाई की तो आदत है, कोई मिलने जो आए तो मुझे तकलीफ़ होती है। मुझे तकलीफ़ होती है किसी को बाहों में भर के, खुद ही के साए से डर के, किसी से गुफ्तगू करके, हंसी लम्हे में पल भर के, थका हारा जो लौटूं मैं तो आकर सामने घर के, मुझे तकलीफ़ होती है। मुझे तकलीफ़ होती है मेरे छुप छुप के रोने से, सुनहरी चांदनी रातों में वो रूई भिगोने से, किसी हंसते हुए बच्चे के उस प्यारे खिलौने से, तरफदारी मेरी करने में खुद मेरे न होने से मुझे तकलीफ़ होती है। ये क्यों होता है मालूम है? ये होता है इसी मारे कि माफ़ी के नहीं काबिल है मैंने कुछ खताएं की, किसी की आरज़ू कर ली, किसी को यातनाएं दी, मगर अब सोचता हूँ तो मुझे तकलीफ़ होती है। तो सोचा बोल दूँ तुमसे कि मुझको भी शिकायत है कि ये सब क्या किया मैंने, कि ये सब क्यों किया मैंने, मगर हिम्मत जुटाई तो ज़रा सी कम पड़ी मुझको। तो फिर ये यूँ किया मैंने कि लिख डाली सभी बातें जो लिख डाली, तो सोचा कि जो कह देते तो अच्छा था, मगर फिर याद आया कि मुझे तकलीफ़ होती है। शुक्रिया। यकीनन और तकलीफ़ें तो आनी हैं, वो आएंगी, मगर ये सब जो कम हो तो मैं फिर से जी पड़ूँ शायद। अभी भी जी रहा हूँ मैं, अभी सांसें मुसलसल हैं, मगर धड़कन ये कहती है मुझे तकलीफ़ होती है। मुझे उम्मीद तो अब क्या है तुमसे, हाँ, मगर फिर भी तुम्हारे दूर जाने से, तुम्हारा दिल दुखाने से, तुम्हारी ज़िंदगी में आके फिर बदतर बनाने से, ख़ताएँ जो हैं मैंने की वो सब कुछ याद आने से मुझे तकलीफ़ होती है, मुझे तकलीफ़ होती है। इस माफ़ीनामे के बाद फिर से मुझे खुमार चढ़ा मोहब्बत का। एंड जैसे कुछ लोग कह जाते हैं, जैसे ये सर ने भी कहा अभी कि ये यहाँ बस दिल जले लोग टाइप हैं, प्यार मोहब्बत। हाँ, सर बनेगा, बिल्कुल हैशटैग बनेंगे सर। हाँ, जा चुके हैं वो। ना यहाँ पे सर है नहीं वो। वो भाई उधर देख रहा है। यहाँ इसलिए देख रहे हैं क्योंकि सर को हमारे सूर्य राजपूत भाई लाए थे, इसलिए सर इन्हीं को डिनोट कर रहे हैं फिलहाल से। उन्होंने काम नहीं किया, ये भी मुझे नहीं, हालांकि मुझे भी सुनने को मिला है कुछ लोगों से कि क्या हमेशा मोहब्बत लिखते हो, कुछ संजीदा लिखो। तो मुझे ये समझ नहीं आती कि मोहब्बत से संजीदा और कुछ हो सकता है या नहीं। मैंने ये लिखा, मैं निहारता रहा उसे मैं टकटकी निगाह से, निहारता रहा उसे मैं टकटकी निगाह से,
तो लौट कर ना आ सका मैं जाके उस पनाह से। मैं पढ़ रहा था दास्तां किसी हसीन शख्स की, तो आ गया वो सामने निकल के ही किताब से। मैं चल पड़ा सफ़र पे बस, न जाने किस दिशा चला, न जाने क्या था रास्ता, बस एक शक्ल याद थी, पता नहीं मुझे कि क्यों वो शक्ल सबके पास थी। मैं सबको घूरता रहा, निहारता रहा उसे, तो अधलिखी गज़ल थे एक, वो आ गई ज़ुबान पे जो लिख चुका था याद थी, मगर ज़ुबान रुकी नहीं, गज़ल किताब बन गई, निहारता रहा उसे। न दिन ढला न शब हुई, न जाने क्या घड़ी थी वो थी हसीन, मैं सर फिरा निहारता रहा उसे। एक मैंने लिखी थी, एक शाम बनाते हैं जानम। इसमें 4 लाइनें ऐसी हैं जो मैं शर्तिया कह सकता हूँ आप में से किसी को समझ नहीं आएंगी। क्योंकि वो आपके समझने के लिए लिखी ही नहीं गई थी, वो बस 4 लोगों के समझने के लिए लिखी गई थी और वो समझ पाए, इसकी मुझे बेहद खुशी है। पर फिर भी वो इस गज़ल का हिस्सा है तो मैं इसके साथ पढ़ूँगा ज़रूर। मैं शुरू करता हूँ। तू दिन के उजालों के माफ़िक, मैं रात अंधेरी जैसा हूँ। अभी थोड़ा रंग साफ़ हो गया, पहले मैं थोड़ा और भी काला था, तब लिखी थी। तू दिन के उजालों के माफ़िक, मैं रात अंधेरी जैसा हूँ। चला जाना अब हम दोनों एक शाम बनाते हैं जानम। तेरा नाम रखा कुछ लोगों ने, मेरा नाम रखा कुछ लोगों ने, अब हम दोनों मिलकर अपना एक नाम बनाते हैं जानम। अब तक जितना भी साथ रहे, क्या मस्त रहे, आबाद रहे, आगाज़ हमारा बेहतर है, अंजाम बनाते हैं जानम। तेरी अल्हड़ मस्त हंसी कातिल, मेरी बातें मजाकी फितरत की, मैं कहता रहूं तू हंसती रहे, फरमान बनाते हैं जानम। मुस्कान जो हमसे रूठी है, चल उसको गले लगाते हैं, मुस्कान के मोटे चेहरे पर मुस्कान बनाते हैं जानम। बेहतर यही होगा शायद उसकी नज़रों में अमर रहे, चल अपनी नज़रों में उसको फुरकान बनाते हैं जानम। हालांकि मैं इसी 4 लाइन की बात कर रहा था जिसमें आपने ये वाहवाही की है। हमें पता लग गया उसका नाम मुस्कान था। नहीं, उसका नाम मुस्कान नहीं था, नहीं पता लग पाया। अरे पता लग गया, आप उसकी मुस्कान की बात कर रही है, मैंने पंच मारा था। ये पंच ये बाद वाला था, खैर कोई नहीं, ये पंच बचाने वाला पंच था तो कोई नहीं, सहते हैं थोड़ा। एक तू है जिसे घर के बाहर की दुनिया का मालूम नहीं, एक मैं हूँ जिसे घर जाना है, कब जाना है मालूम नहीं। तू मेरी दुनिया ले ले और मेरे मकान को घर का दर्जा दे, या फिर चल हम एक दूजे को ही जहान बनाते हैं जानम। कुछ मुश्किल से तू गुजरी है, कुछ मैंने भी संघर्ष किया, चल हम दोनों हर मुश्किल को आसान बनाते हैं जानम। तू दिन के उजालों की माफ़िक, मैं रात अंधेरी जैसा हूँ, चला जाना अब हम दोनों एक शाम बनाते हैं जानम। और सुनेंगे एक आधी? बिल्कुल। ओके। एक बार मिला मैं एंड मेरे घर पे आई थी, खैर तो सो भी गई थी एंड मैं सोने की कोशिश भी नहीं कर रहा था, खैर तो तब लिखी थी ये। हालांकि उस वक्त नहीं लिखी थी क्योंकि उस वक्त मैं लिख के ज़ाया नहीं करना चाहता था उस वक्त को, बाद में लिखी। तो ये ऐसे था, मैं तेरा हाथ थामूं या न थामूं, ये शब इस कश्मकश में ढल गई है। तेरी पेशानी चूमूं लब निहारूं, ये शब इस कश्मकश में ढल गई है। मैं जब जब जुल्फ़ों को तेरी सवारूं, तेरी वो सांस जो लंबी सी आए, तो सच में सो रही होती है क्या तब, ये शब इस कश्मकश में ढल गई है। करूं दीदार तेरा खाक क्या मैं, तो पल भर में करे रुख और जानिब, तो कब करवट करेगी इस तरफ फिर, ये शब इस कश्मकश में ढल गई है। पड़ोसी ने लगाई रात रानी, या खुशबू तेरी सिर पे चढ़ रही है, जहन पे छा रहा है क्यों नशा सा, ये शब इस कश्मकश में ढल गई है। ये शब इस कश्मकश में ढल गई, या ये शब इस कश्मकश में ढल गई है, मुझे तो कश्मकश है अब तलक ये कि शब किस कश्मकश में ढल गई है। एक क़यामत की शब लिखी थी मैंने। उस क़यामत की शब के आगे फिर कोई उजला सहर नहीं आया, मैंने सब मुश्किलें हटा दी पर मुझको मैं क्यों नज़र नहीं आया। क्या बात है। जब से आवारगी को जाना है तब से मैं खुद के घर नहीं आया,
सब ने बोला कि लौट जा घर को, कोई मिलने मगर नहीं आया। क्या बात। जब से देखा उदास लम्हों को, सभी आंसू बना बहाते हैं। तब से बेचैन हो रहा हूँ मैं, मुझको क्यों ये हुनर नहीं आया। तू भी हैरान हो रहा होगा, मुझ में अब जान कैसे बाकी है। मैंने खुद को है कर लिया पत्थर, मुझ में खंजर उतर नहीं पाया। जिस पे था नाज मुझको हर लम्हा कि मेरा यार है, खुदा है वो। मेरी आवाज़ सुन के भी देखो, वो ही लख्ते जिगर नहीं आया। क्या बात। कितने सालों से रोज़ थम थम कर मेरी दीवानगी चढ़ी ऊपर। अब भी थमने का नाम गुम है तो तय है अब भी शिखर नहीं आया। एक मुर्शिद से मशवरा लेकर मैं शिफा दिल की ढूंढने निकला। एक मुर्शिद से मशवरा लेकर मैं शिफा दिल की ढूंढने निकला। जिसके पत्ते को पीस पीना था, कोई वैसा शजर नहीं आया। क्या बात, बहुत बढ़िया। एक मुर्शिद से मशवरा लेकर मैं शिफा दिल की ढूंढने निकला। जिसके पत्ते को पीस पीना था, कोई वैसा सज़र नहीं आया। हर दफ़ा पूछता हूँ खुद से मैं, जब भी खुद से नज़र मिलाता हूँ, आ गया फिर से यूं ही वापस, तो कोई उम्दा खबर नहीं लाया। एक ये ख्वाब भी रहा छोटा सा, हालांकि मुझे आता नहीं रक्स मतलब डांस। ये लिखा था, पर एक ख्वाब था एक रक्स हो, एक मैं हूँ एक तू शख्स हो। ये अब तलक एक ख्वाब है, इस ख्वाब का मैं क्या करूँ। हाँ, ख्वाब तो मेरा था बस, पर रक्स हम दोनों की थी। चल ख्वाब रहने दे पता, इस रक्स का मैं क्या करूँ। वो रात भी बेताब थी, दो शख्स भी बेताब थे। वो रात भी बेताब थी, दो शख्स भी बेताब थे। मैं आज भी बेताब हूँ, उस शख्स का मैं क्या करूँ। जो दिन में भी मुझे याद है, जो रात में आबाद है, जो अभी तलक न ख़त्म हुई, उस रात का मैं क्या करूँ। ये वो दौर है कि ये ज़िंदगी न थमी है ना ही ये चल रही। इस अजनबी से अजनबी हालात का मैं क्या करूँ। एक दौर था शब गुफ्तगू और हर सहर मुलाकात थी। एक दौर था शब गुफ्तगू और हर सहर मुलाकात थी। इस दौर में ये सवाल है, उस दौर का मैं क्या करूँ। तूने कह दिया कोई ढूंढ ले, तूने कह दिया कोई ढूंढ ले, तेरे पुर्जे वुर्जे तो ठीक हैं। तूने कह दिया कोई ढूंढ ले, तेरे पुर्जे वुर्जे सही तो हैं। मुझे सिर्फ तुझसे इश्क है, किसी और का मैं क्या करूँ। शुक्रिया। एक आखिरी में आपको सुनाना चाहूँगा। ये कुछ एक गज़ल ही है। कहें क्यों अब ख्वाब नहीं है कोई ख्वाहिश की थी क्या। क्यों खुद से छिपते फिरते हो, खुद से साजिश की थी क्या। पहले मंदिर जाकर के तुम घंटों बैठा करते थे। क्यों अब रब से खफा हो, कोई दुआ मांगी थी क्या। कोई दुआ मांगी थी क्या। खुशियों की चाहत में तुम तो कुछ दिन काफ़ी चहके थे। ये क्या हुआ फिर, तुमने खुद को झूठी तसल्ली दी थी क्या। कितने सारे यार थे तेरे, सबसे पक्की यारी थी। क्यों अब तुझसे खफा है सारे, ज़्यादा मोहब्बत की थी क्या। सेहत भी अच्छी ही थी और खाने के शौकीन थे तुम। हफ्ते भर से भूखे हो, किसी ने दावत दी थी क्या। जिस एक शख्स से रातों में तुम घंटों बातें करते थे, महीनों भर से बात नहीं की, फिर से टीस उठी थी क्या। कल वो फिर से हंसी ज़रा सा और तुम शायर बन बैठे। ऐसा भी क्या खास था उसमें, पहली बार हंसी थी क्या। शुक्रिया। कल वो फिर से हंसी ज़रा सा और तुम शायर बन बैठे। ऐसा भी क्या खास था उसमें, पहली बार हंसी थी क्या। खुद की बर्बादी पर अब क्यों रोते हो इस माफिक। तुम छोड़ो भी, अब जाने दो ना, जिद ये तुम्हारी नहीं थी क्या।